बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीरों। आज बनाएंगे बैंगन का भरता। इसको अच्छे से आपने पका लेना है और इसको काट के आपने इसका गुद्दा बाहर निकाल लेना है। ये टमाटर हैं, प्याज है और हरी मिर्च। देखिए गुद्दे को बाहर निकाला, दही को अच्छे से फेंट लेना है। उसके अंदर हमने डाला जीरा, नमक और इसका गुद्दा डाल दिया। अब इसे अच्छे से करेंगे हम मिक्स और साथ हम लोग टमाटर डालेंगे, हरी मिर्च डालेंगे, प्याज डालेंगे और धनिया डालेंगे और अच्छे से हम लोग इसे करेंगे मिक्स और ये एकदम से रेडी हो जाता है जनाब। ये इतनी आसान डिश है, 5-10 मिनट में आपका अच्छे से रायता जो है रेडी हो जाता है। मेरे चैनल को फॉलो करें और इस रेसिपी को बनाएं। थैंक यू। रमज़ान के लिए बहुत अच्छी